I am Mansi Gehlot, M.Pharm, Assistant Professor, Malvanchil University, Indore, Index Institute of Pharmacy. Today is my topic, Nervous System. So, nervous system दो टाइप के होते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, पेरीफेरल नर्वस सिस्टम. सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड, और पेरीफेरल नर्वस सिस्टम में ऑटोनॉमिक और सोमेटिक. ऑटोनॉमिक में होता है सिंपैथेटिक और पैरासिंपैथेटिक, सोमेटिक में भी पैरासिंपैथेटिक और सिंपैथेटिक. क्रैनियल नर्व्स होती है, गैंग्लिया होता है, आउटसाइड सीएनएस, स्पाइनल नर्व्स. द नर्वस सिस्टम एनएस इंक्लूड ऑल द न्यूरल टिश्यू इन द बॉडी. न्यूरल टिश्यू विथ सपोर्टिंग ब्लड वेसल्स कनेक्टिंग टिश्यू फॉर्म द ऑर्गन ऑफ द एनएस, द ब्रेन, द स्पाइनल कॉर्ड्स, द रिसेप्टर्स इन कॉम्प्लेक्स सेंस ऑर्गन, द नर्व्स दैट इंटरकनेक्ट दोज ऑर्गन्स लिंक्स द एनएस विथ ऑर्गन्स. The nervous system, the function unit of the NS are the neuron. जो function unit होती है nervous system की वो होती है neuron. The neurons are supported by supporting cells. जो neuron की supporting cells होती है वो neurasla होती है, galgia होती है cells, और they separate protect the neuron. Processing of information takes place in simple cluster of neurons called ganglia, or in more complex circuits in the brain. The nervous system होता है दो टाइप से, पेरीफेरल नर्वस सिस्टम, सेंट्रल नर्वस सिस्टम. जो पेरीफेरल नर्वस सिस्टम होता है इसमें सेचवान सेल्स होती हैं, सराउंड एक्सोन्स इन पीएनएस. ये पेरीफेरल नर्वस सिस्टम के सराउंड होती है एक्सोन्स, आर रिस्पॉन्सिबल फॉर मेलिनेशन ऑफ पेरीफेरल एक्सोन्स, पार्टिसिपेट इन रिपेयर प्रोसेस आफ्टर इंजरी. ओलिगोडेंड्रोसाइट्स माइलाइनेट सीएनएस एक्सोन्स प्रोवाइड स्ट्रक्चर फ्रेमवर्क. एस्ट्रोसाइट्स मेंटेन ब्लड ब्रेन बैरियर प्रोवाइड स्ट्रक्चरल सपोर्ट रेगुलेट आयरन न्यूट्रिएंट एंड डिसॉल्व गैस कॉन्सेंट्रेशन एब्जॉर्ब एंड रिसाइकल neurotransmitters form scar tissue after injury. Microglia remove cells, debris, vessels and pathogens by pathocytosis. Ependymal cells, line ventricle brain and central canal spinal cord assist in producing, circulating and monitoring of cerebrospinal fluid. Satellite cells, round neuron cell bodies in ganglia regulate O2, CO2, nutrient and neurotransmitter levels around neurons in ganglia. ह्यूमन बॉडी हैव अ कॉम्प्लेक्स नर्वस सिस्टम. जो ह्यूमन बॉडी है, ह्यूमन बॉडी हैव अ कॉम्प्लेक्स नर्वस दैट कंसिस्ट ऑफ अ सेंट्रल नर्वस सिस्टम वेयर इंटीग्रेशन टेक्स प्लेस. दिस इंक्लूड द ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड. जो सीएनएस है उसमें इंक्लूड है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड. अ पेरीफेरल नर्वस सिस्टम विच कैरीज इंफॉर्मेशन into and out of the CNS
the axons of neuron of the CNS, when bundled together, form nerves. The nervous system, sensory input, motor output, integration, effector. The nervous system, central nervous system, brain and spinal cord, integrative and control centers. Peripheral nervous system, cranial nerves and spinal nerves, communication lines between the CNS and the rest of the body. Sensory efferent division, somatic and visceral. Sensory nerves fiber conduct impulse form receptor of the CNS. Motor division, motor nerves fibers conduct impulse from the CNS to effects. Sympathetic division, metabolize body system during activity, fight or flight. PNS, peripheral nervous system, sympathetic nervous system, fight or flight. Autonomic nervous system, visceral motor conduct impulse from the CNS or cardiac muscles, smooth muscles and glands. Somatic nervous system, somatic motor voluntary conducts impulse from the CNS to skeletal muscle. Parasympathetic division conserves energy, promotes housekeeping functions during rest. The nervous system, peripheral nervous system include all the neural tissue outside the central nervous system. The peripheral nervous system delivers sensory information to the CNS, carry motor commands to the peripheral tissue systems. Afferent division of peripheral nervous system brings sensory information to central nervous system from receptors in peripheral tissues organs. Efferent division of peripheral nervous system carries motor commands from the CNS to muscles, glands, effectors. Neuron structure and function. Neuron are nerve cells. They transfer information within the body. Most of the neurons organelles are in the cell's body. Most neurons have dendrites, highly branched extensions that receive signals from other neurons. The axons is typically a much longer extension that transmits signals to other cells and synapses. The concept based of an axon is called the axon hillock. Functional classification of the neurons. Sensory neuron from the afferent division of the peripheral nervous system. The cell bodies of the sensory neurons the found in peripheral sensory ganglia. A ganglion is a collection of neuron cell body in the peripheral nervous system. Somatic somatic sensory neuron monitor the outside world, our position within it. Visceral sensory neuron monitor internal condition, the status of other organ system. Motor neurons or efferent neurons, which carries instruction from the CNS to peripheral effectors, somatic viscerals.
ऊपर जो डायग्राम में ये वाला पोर्शन जो है वो है डेंड्राइट से, ये वाला जो एक्सोन है एक सेल बॉडी है, ये सेंसरी न्यूरॉन्स का डायग्राम है। अब ये जो पोर्शन ऑफ एक्सोन है ये इंटर न्यूरॉन्स का है, एक मोटर न्यूरॉन है, जो थर्ड वाला है वो मोटर न्यूरॉन्स का डायग्राम है। न्यूरॉन्स यूज टू टाइप्स ऑफ सिग्नल्स टू कम्युनिकेट, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स लॉन्ग डिस्टेंस एंड केमिकल सिग्नल्स शॉर्ट डिस्टेंस। इंटरप्रेटिंग सिग्नल्स इन द नर्व सिस्टम इन्वॉल्व सॉर्टिंग अ कॉम्प्लेक्स सेट ऑफ पैथ एंड कनेक्शन। What is the language of the nervous system? How can we neuron communicate with the other? इस क्वेश्चन का आंसर आप ढूंढ लेना। द नर्वस सिस्टम एन एस, इसमें सोडियम होता है, पोटेशियम होता है, एक सोडियम चैनल होता है, एक पोटेशियम चैनल होता है, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। सोडियम चैनल ये वाला होता है, पोटेशियम चैनल ये वाला था, इनसाइड ऑफ सेल इनएक्टिवेशन लूप के सोडियम और पोटेशियम देयर सॉल्ट रेस्टिंग पोटेंशियल डिपोलराइजेशन आउटसाइड ऑफ सेल इनसाइड ऑफ सेल। आउटसाइड जो सेल होती है उसमें सोडियम चैनल होता है, पोटेशियम चैनल होता है। मेम्ब्रेन पोटेंशियल MV प्लस 15 से माइनस 100 तक होता है। इसमें फर्स्ट स्टेप होती है, सेकेंड स्टेप होती है, थर्ड स्टेप होती है, फोर्थ स्टेप होती है, फिर द फर्स्ट स्टार्ट हो जाती है। टाइम जो न्यूरॉन्स का डायग्राम होता है उसमें नीचे जो साइटोसोल होता है, साइटोसोल में साइटोप्लाज्म वगैरह होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, एक्सोन होता है, एक्सन पोटेंशियल होता है, और जो साइटोसोल होता है उसके साइड में सोडियम चैनल होते हैं। एक्सोन्स प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक्सन पोटेंशियल होता है, तो जो पोटेशियम चैनल होते हैं वो बाहर चले जाते हैं और जो सोडियम चैनल होते हैं वो अंदर ही रहते हैं सेल साइटोसोल में। अब जो एक्सन पोटेंशियल होता है तो उससे जो पोटेशियम आयन होते हैं वो बाहर चले जाते हैं और जो पोटेशियम आयन होते हैं और सोडियम आयन होते हैं मिक्स अप हो जाते हैं। द स्पीड ऑफ एन एक्सन पोटेंशियल इंक्रीज विथ इन द एक्सोन्स डायमीटर। इन वर्टिब्रेट्स एक्सोन्स आर इंसल्टेड बाय अ माइलिन सैक विच कॉज एन एक्सन पोटेंशियल स्पीड टू इंक्रीज। माइलिन सैक आर मेट बाई ओलिगोडेंड्रोसाइट इन द CNS सेंट्रल नर्वस सिस्टम सेचवानसा इन द PNS। इस वाले डायग्राम में शो हुई है सेचवान सेल्स, इसमें एक्सोन है, माइलिन सैक है, नोड्स ऑफ रैनवियस है, नोड ऑफ रैनवियस, लेयर ऑफ माइलिन, एक्सोन्स
Schwann cells, nucleus of Schwann cells. Action potential are formed only nodes of Ranvier gaps in the myelin sac where voltage gated NF sodium channels are formed. Action potential is myelinated axon jump between the nodes of Ranvier in a process called solitary conduction. Schwann cell body depolarized region, ये जो बीच में दिख रहा है ये depolarized region है और ये myelin sac of axon वाला region है. How does action potential impulses propagated? Neuron communicate with other cells and synapse. Neuron communicate with other cells and synapse. At electrical synapse, the electrical current flow on one neuron to another. At electrical synapse, the electrical current flow from one neuron to another. At chemical synapse, a chemical neurotransmitter carrier information across the gap junction. Most synapses are chemical synapses. The presynaptic neurons synthesize and package the neurotransmitter in synaptic vesicles located in the synaptic terminal. The action potential causes the release of the neurotransmitters. The neurotransmitter diffuses across the synaptic cleft and is received by the postsynaptic cell. एक प्री साइनेप्टिक सेल होती है, एक पोस्ट साइनेप्टिक सेल होती है. अगर एक्सोन होता है, प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन होती है. प्री साइनेप्टिक सेल में साइनेप्टिक वेसिकल्स कंटेनिंग न्यूरोट्रांसमीटर, साइनेप्टिक क्लेफ्ट जो इसका फर्स्ट होता है वो एक्सोन होता है, सेकेंड होता है कैल्शियम चैनल ब्लॉकर होता है, वोल्टेज गेटेड कैल्शियम चैनल. थर्ड जो होता है साइनेप्टिक क्लेफ्ट होता है, साइनेप्टिक वेसिकल्स कंटेनिंग न्यूरोट्रांसमीटर्स और पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन्स, लिजेंड गेटेड आयन चैनल्स. के प्लस NF4 वाला होता है, पोटेशियम और सोडियम. द साइनेप्टिक ट्रांसमिशन, सो साइनेप्टिक ट्रांसमिशन क्या होता है, तो इवेंट द अकर एट अ कॉलिनर्जिक साइनेप्स फॉलोइंग द अराइवल ऑफ एन एपी एट द साइनेप्टिक नॉब में बी समराइज्ड बाय फोर स्टेप्स. स्टेप वन, अराइविंग एपी डिपोलराइज द साइनेप्टिक नॉब्स द प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन. कैल्शियम चैनल ब्लॉकर आयन इंटर द साइटोप्लाज्म ऑफ द साइनेप्टिक नॉब. एसिटाइल कोलिन रिलीज अकर बाय एक्सोसाइटोसिस ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर वेसिकल्स. Step 3, acetylcholine binds to receptor on postsynaptic membrane.
chemically regulated, sodium channels activated, GRATED depolarization, acetylcholine release stopped because calcium ions are removed from the cytoplasm. Fourth step, depolarization into as acetylcholine is broken down into acetates choline by acetylcholine enzyme. The synaptic knob reabsorb choline from synaptic clefts, resynthesize acetylcholine. Neurotransmitters mein chemical is the in the junction which allow impulses to be started in the second neuron. There are more than 100 neurotransmitters belonging to 5 groups: acetylcholine, biogenic amines, amino acid, neuropeptide, and gases. A single neurotransmitter may have more than a dozen different acceptors. Acetylcholine is a common neurotransmitter in human. It is involved in muscle stimulation, memory formation, and learning. Vertebrates have two major classes of acetylcholine receptor, one that is ligand gated and one that is metabotropic. अमाइनो एसिड न्यूरोट्रांसमीटर आर एक्टिव इन CNS और PNS. जो अमीनो एसिड न्यूरोट्रांसमीटर होता है वह एक्टिव करता है CNS और PNS को. नो टू फंक्शन इन द CNS आर ग्लूटामेट, गामा अमीनो ब्यूटेरिक एसिड और ग्लाइसिन. बायोजेनिक अमाइंस इंक्लूड एड्रेनालिन, नोरएड्रेनालिन, डोपामिन और सेरोटोनिन. दे आर एक्टिव इन द CNS एंड VNS. सेवरल न्यूरोपेप्टाइड्स रिलेटिवली शॉर्ट चेन ऑफ अमीनो एसिड आल्सो फंक्शन एज न्यूरोट्रांसमीटर्स. Neuropeptide include substance P and endorphins, which both affect our perception of pain. The spinal cord, the central canal of the spinal cord, जो central canal होता है spinal cord का, and the verticals of the brain and hollow and filled with सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड. जो सेंट्रल कैनल होता है स्पाइनल कॉर्ड का वो होलो होता है, एकदम खोखला होता है, उसमें एक फ्लूइड भरा होता है जिसे सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड कहते हैं. द सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड इज़ फिल्टर्ड फ्रॉम, ये जो सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड होता है वैसा फ्लूइड होता है, फ्रॉम ब्लड एंड फंक्शन टू कुशन द ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड as well as to provide nutrients and remove wastes. Every spinal segment is associated with a pair of dorsal root of ganglia that contain the cell bodies of sensory neurons. The dorsal roots which contain the axons of the sensory neurons. A pair of ventral roots that contain the axons of motor neurons which extend to periphery controlling somatic visceral effectors.
जो स्पाइनल कॉर्ड होता है उसमें डोर्सल रूट होता है, डोर्सल रूट गैंगिला होता है, सेंट्रल कैनल होता है, स्पाइनल नर्व्स होती है, वेंट्रिकल रूट होते हैं, एंट्रियर मेडिएटर टिश्यू होते हैं, इसके अंदर जो ग्रे मैटर वाइट मैटर होता है, पोस्टियर मेडियर सल्कस ऑन एदर साइड द डोर्सल वेंट्रिकल रूट्स ऑफ इस सेगमेंट्स पास थ्रू द इंटरवेंट्रल फोरामेन। जो स्पाइनल नर्व्स होती है वर्टिब्रा होता है, इंटरवर्टिब्रा डिस्क होती है, डिस्टल टू इज डोर्सल गैंग्लियन, द सेंसरीज मोटर रूट्स आर बाउंड टूगेदर इन टू अ सिंगल स्पाइनल नर्व्स। स्पाइनल नर्व्स आर मिक्सड नर्व्स बिकॉज दे कंटेन बोथ अ फ्रंट सेंसरीज ए फ्रंट मोटर फाइबर्स। देर आर 31 पेयर्स ऑफ स्पाइनल नर्व्स। पोस्टियर मीडियन सल्कस होता है और एंटीरियर मीडियन फिसलर होता है। इसमें दो टाइप के मैटर होते हैं, एक तो वाइट मैटर होता है, एक ग्रे मैटर होता है। वेंट्रल इसके पार्ट्स होते हैं, एक डोर्सल रूट होता है, एक वेंट्रल रूट होता है, स्पाइनल नर्व्स होती है, सेंट्रल कैनल होता है, डोर्सल रूट और गैंग्लियन। द स्पाइनल नर्व्स टेक्स द नेम ऑफ द सेगमेंट ऑफ द वर्टिब्रा T1, T2, C1, L3, S2। अब डायग्राम में देख सकते हैं, एक तो C1 से C8 तक होती है, T1 से T6 तक होता है, T10 से T6 से T1 से T12 तक होता है, L1 से L5 तक होता है, S1 से S3 तक होती है। कैर्विकल स्पाइनल नर्व्स C1 से C8 तक होती है, जो थॉरेसिक स्पाइनल नर्व्स होती है T1 से T12 तक होती है, जो लंबा स्पाइनल नर्व्स होती है L1 से L5 तक होती है, जो सैक्रल स्पाइनल नर्व्स होती है S1 से S5 तक होती है। स्पाइनल मिनिक्स प्रोवाइड द फिजिकल स्टेबिलिटी, शॉक एब्जॉर्प्शन, ब्लड वेसल्स ब्रांचिंग विद इन दिस लेयर्स आल्सो डिलीवर ऑक्सीजन न्यूट्रिएंट्स टू द स्पाइनल कॉर्ड। देयर आर 3 मैनिगेबल लेयर्स, द डूरा मैटर, द एराकोनाइट आर्केनोइट, द पिया मैटर। These are continuous with the cranial meanings of brain. Epidural space contains fat. क्रॉस सेक्शन ऑफ स्पाइनल कॉर्ड एंड वर्टिब्रेट्स का अगर क्रॉस सेक्शन देखते हैं तो उसमें पार्ट होते हैं एपिड्यूरियल स्पेस कंसिस्टेंट फैट्स, सब ड्यूरल स्पेस, सब रेटिनॉइड स्पेस और कंटेंस CSF। पिया मैटर, आर्केनोइड मैटर और ड्यूरा मैटर, ये स्पाइनल मेलिंग्स का बोन ऑफ वर्टिब्रा, डोर्सल रूट ऑफ गैंग्लियन, बॉडी ऑफ वर्टिब्रा।
the anterior median fissures of posterior median's sulcus mark the division between left's right side of the spinal cord. स्पाइनल कॉर्ड होती है उसमें दो पोर्शन होते हैं, एक तो पोस्टियर मेडियन सक्सल्स होता है, एक एंटीरियर मेडियन सक्सल्स होता है। इसमें दो टाइप के मैटर होते हैं, एक वाइट मैटर एक ग्रे मैटर। इधर अदर साइड पार्ट की बात करें तो डोर्सल रूट गैंग्लिया और सेंट्रल कैनल, स्पाइनल नर्व्स और वेंट्रिकल रूट। सुपरफिशियल वाइट मैटर कंटेन लार्ज नंबर ऑफ माइलिनेटेड एंड नॉन माइलिनेटेड एक्सॉन्स। इट कैन बी डिवाइड इनटू थ्री रीजन्स कॉल्ड कॉलम्स, पोस्टीरियर वाइट कॉलम, एंटीरियर विद कॉलम एंड लैटर वाइट कॉलम। पहला वाइट मैटर होता है, फिर ग्रे मैटर होता है। ग्रे मैटर कंटेंस इन द सेल बॉडी फॉर न्यूरोन्स। द प्रोजेक्शन ऑफ ग्रे मैटर्स टूवर्ड द आउटर सरफेस ऑफ द स्पाइनल कॉर्ड आर कॉल्ड हॉर्न्स। जो ग्रे मैटर होता है वो कंटेन करता है सेल बॉडी को, न्यूरोन्स को। प्रोजेक्शन ऑफ ग्रे मैटर्स टूवर्ड द आउटर सरफेस ऑफ द स्पाइनल कॉर्ड आर कॉल्ड हॉर्न्स। द स्पाइनल कॉर्ड जो ग्रे मैटर होता है, द सेल्स बॉडी ऑफ न्यूरोन्स इन द ग्रे मैटर्स, ऑफ द स्पाइनल कॉर्ड आर ऑर्गेनाइज्ड इनटू फंक्शनल ग्रुप्स कॉल्ड न्यूक्लियाई। जो ग्रे मैटर होता है वो सेल बॉडी ऑफ न्यूरोन्स इन द ग्रे मैटर ऑफ स्पाइनल कॉर्ड आर ऑर्गेनाइज्ड इनटू फंक्शनल ग्रुप्स कॉल्ड न्यूक्लियाई। सेंसरी न्यूक्लियाई रिसीव अ रेली सेंसरी इंफॉर्मेशन फ्रॉम पेरिफेरल रिसेप्टर्स। मोटर न्यूक्लियाई, दो टाइप्स की होती है। एक तो जो सेंसरी न्यूक्लियाई होती है, जो ग्रे मैटर होता है वो दो टाइप की न्यूक्लियाई कंटेन करता है, एक तो सेंसर न्यूक्लियाई, एक मोटर न्यूक्लियाई। जो सेंसरी न्यूक्लियाई होती है रिसीव्स अ रियली सेंसरी इंफॉर्मेशन फ्रॉम पेरिफेरल रिसेप्टर्स। मोटर न्यूक्लियाई इशू मोटर कमांड्स द पेरिफेरल इफेक्टर्स। The posterior of dorsal gray horns contains somatic visceral sensory nuclei. The anterior or ventral gray horns contains somatic motor nuclei. The lateral gray horns located only the thoracic lumbar segments. This contain visceral motor nuclei. द स्पाइनल कॉर्ड, के जो पार्ट होते हैं ये जो है, द लेफ्ट हाफ ऑफ दिस सेक्शनल व्यू सो इम्पोर्टेंट एटोनॉमिकल लैंडमार्क्स। द राइट हाफ इंडिकेट्स द फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ग्रे मैटर्स इन द एंटीरियर लैटरल एंड पोस्टीरियर ग्रे हॉर्न्स। जो पोस्टीरियर मेडियन सक्सल्स होते हैं, टू वेंट्रल रूट्स होते हैं इसमें। जो टू वेंट्रल रूट्स होता है सोमेटिक विसरल, ये सेंसरी न्यूक्लियाई होते हैं, और जो विसरल और सोमेटिक होता है वो मोटर न्यूक्लियाई होते हैं। फॉर्म डोर्सल रूट पोस्टीरियर ग्रे हॉर्न, पोस्टीरियर ग्रे कॉमिसियस, लैटरल ग्रे हॉर्न्स, एंटीरियर ग्रे हॉर्न्स, एंटीरियर ग्रे कॉमिसियस, एंटीरियर मेडियन फीसर्स। द ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम NS, द ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है सिंपैथेटिक, पैरासिंपैथेटिक एंड एंटेरिक डिवीज़न। जो हमारा नर्वस सिस्टम होता है वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है,
पहला CNS, फिर PNS, PNS में CNS में स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन होते हैं, स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन होते हैं, और NS में PNS में होता है सोमेटिक नर्वस सिस्टम और ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। जो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम होता है वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और पैरासिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम दो पार्ट में डिवाइड होता है। तो जो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है ये नर्वस सिस्टम का बहुत मेन पार्ट है। द ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है सिंपैथेटिक, पैरासिंपैथेटिक एंड इट इंट्रैक्ट डिवीज़न। द सिंपैथेटिक डिवीज़न रेगुलेट्स द एरोसोल्स एंड एनर्जी जनरेशन, फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स। द पैरासिंपैथेटिक डिवीज़न हैज़ एंटागोनिस्टिक इफेक्ट ऑफ टारगेट ऑर्गन्स एंड प्रोमोट्स कैलमिंग एंड अ रिटर्न टू रेस्ट एंड डाइजेस्ट फंक्शन। द एंटेरिक डिवीज़न कंट्रोल एक्टिविटी ऑफ द डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, पैनक्रियाज एंड गॉल ब्लैडर। जो NS का एंटेरिक डिवीज़न होता है वो कंट्रोल करता है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट को, पैनक्रियाज को एंड गॉल ब्लैडर को। दिस सिस्टम वर्क्स बाई इटसेल्फ और इट वर्क्स सबकॉन्सियसली। इट इंटरपोज्ड बिटवीन द CNS पेरिफेरल इफेक्ट्स। दिस सिस्टम इज रिस्पॉन्सिबल फॉर रेगुलेटिंग ऑल द स्मूथ मसल्स इन द बॉडी, कार्डियक मसल्स, द एक्सोक्राइन ग्लैंड्स विच कंटेन्स इकिनी एंड डक्ट्स। The autonomic nervous system is motor. Its center should be present in the CNS. In the brain stem, there are nuclei belong to autonomic nervous system. In the thoracic, lumbar, or sacral segment of spinal cord, but not in the cervical bones. The sympathetic nervous system originates from thoracic and lumbar part of spinal cord, so it is autonomically called thoracolumbar system. The parasympathetic nervous system comes from cranial nerves, axons of accumulator nerve, a third facial nerve, fourth glossopharyngeal nerves, vagus nerves. Scar region of spinal cord is called carinoscarinal system. The nerve fibers before entering ganglion are called periganglionic sympathetic nervous fiber, and this fiber makes synapse with cell bodies in ganglia. The action potential is initiated in the cell bodies of which the preganglionic nerve fibers belong. Then the impulse travels from cell body through the axon to reach at the end of axon, where there is enlargement containing vesicles of sac scas filled with neurotransmitter, which is acetylcholine, is ganglia and preganglionic nerve fiber of the sympathetic system. The action potential in preganglionic nerve fiber makes the vesicles to empty
their contents of acetylcholine in the space between preganglionic neuron and postganglionic neuron. The nerve fibers that secrete acetylcholine, जो nerve fibers होते हैं वो secrete करते हैं acetylcholine. The preganglionic sympathetic nerve fibers in the space between them and the postganglionic sympathetic neurons. The preganglionic parasympathetic nerve fibers in the space between them and the postganglionic parasympathetic neurons. The postganglionic parasympathetic nerve fibers in the space between them and the cell of the effector organ. In the end plate between nerve and muscles in the neuromuscular junction. It many areas in CNS, example, cortex, spinal cord, etc. Any fibers bus secretes acetylcholine is cholinergic nerve fibers. The nerve fibers that secrete noradrenaline, these nerve fibers are called adrenergic nerve fiber, which secrete either adrenaline or noradrenaline. These fibers are either the postganglionic sympathetic nerve fiber that secrete noradrenaline in the space between them and the effector organs, and they are may found in many parts of the CNS. Example, cerebral cortex, brain stem, spinal cord, etc. It is the parasympathetic always stimulatory of inhibitory to a certain organ, and is the sympathetic always stimulatory or inhibitory. Why we have sympathetic and parasympathetic nervous system in our bodies? ये जो question है, question solve करने हैं. The autonomic nervous system के दो part होते हैं, parasympathetic nervous system और जो sympathetic nervous system. Action और target organ, इतने organ को target करके उन पर action करते हैं. जो parasympathetic nervous system होता है, ये कॉन्ट्रैक्ट प्यूपिल ऑफ आई, ये आई की प्यूपिल को कॉन्ट्रैक्ट करता है. जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है, डायलेट प्यूपिल ऑफ आई, ये डायलेट करता है. स्टिमुलेट्स सलाइवरी ग्लैंड सीक्रेशन. जो पैरासिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है, ये स्टिमुलेट करता है सलाइवरी ग्लैंड सीक्रेशन को, और ये इनहिबिट करता है सलाइवरी ग्लैंड सीक्रेशन को. कॉन्स्ट्रिक्ट ब्रॉन्चियल इन लंग्स, रिलैक्सेशन ब्रॉन्चियल इन लंग, स्लोस हार्ट, एसिलेटेड हार्ट. स्टिमुलेट्स एक्टिविटी ऑफ स्टमक एंड इंटेस्टाइन. ये जो होता है, इनहिबिट एक्टिविटी ऑफ इंटेस्टाइन, स्टमक एंड इंटेस्टाइन. स्टिमुलेट्स एक्टिविटी ऑफ पैनक्रियाज, और ये इनहिबिट एक्टिविटी ऑफ पैनक्रियाज. जो पैरासिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है, वो स्टिमुलेट एक्टिविटी करता है पैनक्रियाज की, और ये जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है, इनहिबिट करता है पैनक्रियाज की एक्टिविटी को. स्टिमुलेट्स गॉल ब्लैडर. जो पैरासिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है, वो स्टिमुलेट करता है गॉल ब्लैडर को, और ये स्टिमुलेट करता है ग्लूकोज रिलीज फ्रॉम लीवर. इनहिबिट्स गॉल ब्लैडर सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम. ग्लूकोज रिलीज फ्रॉम लीवर इनहिबिटर्स और गॉल ब्लैडर को इनहिबिट करता है और ये स्टिमुलेट करता है.
प्रोमोट्स, जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है प्रोमोट करता है इम्पाइटिंग ऑफ ब्लैडर, और ये इनहेबिट इम्पाइटिंग ऑफ ब्लैडर। जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है ये प्रोमोट्स इरेक्शन ऑफ जेनिटेलिया, और ये प्रोमोट्स इजेक्शन एंड वेजाइनल कॉन्स्ट्रेक्शन। स्कोरल इनके जो पार्ट होते हैं क्रैविकल होता है, थोरेसिक होता है, लंबर होता है, साइनप्स होता है, स्कोरल होते हैं। जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है कॉन्स्ट्रिक्ट प्यूपिल ऑफ आई, ये डायलेट प्यूपिल ऑफ आई। जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम होते हैं वो टारगेट करते हैं ऑर्गन को, आई को टारगेट करते हैं, स्लाइवरी ग्लैंड को, ब्रॉन्चियल लंग्स को, स्लो ऑफ हार्ट को, हार्ट को टारगेट करते हैं, और स्टमक इंटेस्टाइन को, और पैनक्रियाज को और गॉल ब्लैडर को। और ये जो टारगेट करता है ये आई को टारगेट करता है और स्लाइवरी ग्लैंड को टारगेट करता है। तो इसमें जो कॉन्ट्रिक्ट प्यूपिल ऑफ आई और इसमें डायलेट प्यूपिल ऑफ आई, स्टिमुलेटेड स्लाइवरी ग्लैंड सिलेक्शन, इनहेबिट स्लाइवरी ग्लैंड सिक्रेशन, कॉन्स्ट्रिक्ट ब्रॉन्चियल इन लंग्स, ये थोरेसिक और लंबर में जो होता है वो होता है रिलैक्सेस ब्रॉन्ची इन लंग्स, एसिलेरेट हार्ट, इनहेबिट एक्टिविटी ऑफ स्टमक एंड इंटेस्टाइन, इनहेबिट एक्टिविटी ऑफ पैनक्रियाज, स्टिमुलेट ग्लूकोज रिलीज फ्रॉम लीवर, इनहेबिट गॉल ब्लैडर्स, स्टिमुलेट्स एडिनल मेड्यूला, इनहेबिट इम्पाइटिंग ऑफ ब्लैडर, प्रोमोट्स इजेक्यूलेशन एंड वेजाइनल कॉन्ट्रैक्शन, सैक्रल साइनप्स लंबर थोरेसिक, प्रोमोट्स इम्पिटाइंग ऑफ ब्लैडर्स, प्रोमोट्स इरेक्शन ऑफ जेनिटेलिया।